हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल केयर फॉर यू। फ्रेंड्स, सर्दी का मौसम आ गया है और सर्दी के मौसम में हम बड़े बूढ़े या बच्चे जितने भी ऊनी कपड़े पहने, जितना भी बचाव रखें, फिर भी सर्दी के मौसम में जुकाम और खांसी की प्रॉब्लम हो ही जाती है। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको एक खास नुस्खा बताने जा रही हूँ जो बहुत ही ज़्यादा कारगर है, बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। फ्रेंड्स, इस नुस्खे को मैंने खुद आजमाया हुआ है, इसको अच्छी तरह से टेस्ट किया हुआ है और ये स्पेशली खांसी के लिए ही है। आपको किसी भी तरह की खांसी हो, सूखी खांसी हो या बलगम वाली हो, किसी भी तरह की खांसी हो, सबके लिए बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। बच्चों से लेके बूढ़ों तक के लिए सभी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और इसको बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है। हमें सिर्फ 2 चीज़ों की ही ज़रूरत पड़ती है इसमें। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं हम अपनी वीडियो को। और फ्रेंड्स, अगर आपको पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि इस मौसम में इस नुस्खे की जरूरत सभी को है। तो फ्रेंड्स, इस इफ़ेक्टिव रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे मैंने एक क्लीन बाउल ले लिया है। फ्रेंड्स, आप कोशिश करें कि इस रेमेडी को बनाने के लिए आप चीनी मिट्टी या तो फिर कांच के बर्तन का ही यूज़ करें और स्टील या प्लास्टिक के बर्तन को अवॉइड करें। फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें फर्स्ट इंग्रेडिएंट चाहिए आंवला पाउडर। मैंने यहाँ पे सबसे पहले आंवला पाउडर लिया है आधा चम्मच। फ्रेंड्स, आंवला पाउडर विटामिन सी से भरपूर होता है और ये इम्यूनिटी बढ़ाने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है। फ्रेंड्स, जब आपको सर्दी, खांसी और जुकाम होता है तो आपकी इम्यूनिटी वीक हो जाती है। ऐसे में फ्रेंड्स, अगर आप विटामिन सी से भरपूर मात्रा वाले फ्रूट्स खाएंगे तो आपकी सर्दी, जुकाम, खांसी को ठीक करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने आंवले का पाउडर लिया है। आप ध्यान रखें कि आपको ताज़ा आंवला नहीं लेना है, आपको आंवले का पाउडर ही लेना है, ताज़ा आंवला आपको नहीं लेना है, क्योंकि ताज़ा आंवला आपको ठंडक का असर देगा। इसीलिए फ्रेंड्स, आपको सर्दी में च्यवनप्राश को गर्म दूध के साथ खाने की सलाह दी जाती है, क्योंकि च्यवनप्राश में भरपूर मात्रा में आंवला होता है, जो कि आपके इम्यूनिटी सिस्टम को काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करता है और आपको सर्दी, खांसी और जुकाम से बचाता है। अब फ्रेंड्स, हमें सेकेंड इंग्रेडिएंट यहाँ पे चाहिए हनी, यानी कि शहद। यहाँ पे आप शुद्ध शहद का यूज़ करें। यहाँ पर मैंने डाबर का हनी लिया है और आपको यहाँ पर 1 चम्मच शहद मिलाना है आधा चम्मच आंवले के पाउडर में। फ्रेंड्स, आधा चम्मच आंवले का चूर्ण और 1 चम्मच शहद बड़ों के लिए है, आप इस बात का ध्यान रखें। फ्रेंड्स, एक बार के लिए किसी बड़े को इतनी ही क्वांटिटी देनी है। अगर आप किसी छोटे बच्चे को दे रहे हैं तो इसकी क्वांटिटी आप आधा कर दीजिए, यानी कि 1/4 चम्मच आपको लेना है आंवला और आधी चम्मच लेना होगा आपको शहद। फ्रेंड्स, इन दोनों इंग्रेडिएंट को आप अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए, कोई लम्ब ना रह जाए। तो यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए, मैं इन दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर रही हूँ। उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि इसको लेना कैसे है। फ्रेंड्स, आपको लगेगा कि ये इतने से शहद में मिक्स नहीं हो पाएगा प्रॉपर वे से, मगर आप अच्छी तरह से मिक्स कीजिए। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। फ्रेंड्स, आंवला चूर्ण आप जितना ज़्यादा बारीक लेंगे तो आपको या बच्चों को खाते वक्त उतनी ही ज़्यादा आसानी होगी। ये देखिए फ्रेंड्स, खांसी की अचूक रेमेडी हमारी बनकर तैयार हो गई है। इसको लेने का तरीका भी बहुत ही ज़्यादा ईजी है। फ्रेंड्स, ये बड़ों के हिसाब से रेमेडी तैयार हो गई है। 1 चम्मच भर के आपको लेना है बड़ों को, बच्चों को आधा चम्मच, और इसको अच्छी तरह से चाट लेना है। और इसके बाद आप ध्यान रखिए कि आपको पानी नहीं पीना है 10 से 15 मिनट के लिए। और फ्रेंड्स, ये भी ध्यान रखिए कि आप खांसी में ठंडा पानी ना पिए। आपको जब भी पानी पीना है तो उसको हल्का सा गुनगुना कर ले और तब उसको पिए। फ्रेंड्स, इस रेमेडी को आपको दिन में 2 बार लेना है। आप दिन में 1 बार कभी भी ले सकते हैं और रात को सोने से पहले इसको आप जरूर लें, ताकि आपको रात में खांसी ना आए और आपको इसका पूरी तरह से फ़ायदा मिल सके। फ्रेंड्स, आपको अगर बहुत ज़्यादा खांसी होती है तो आप इसको दिन में 3 बार भी ले सकते हैं। एक रात में तो लेना ही है और दिन में 2 टाइम आप कभी भी ले सकते हैं, मगर बच्चों के लिए सिर्फ 2 बार ही लेना है ये। लेकिन ध्यान रखिए फ्रेंड्स कि बच्चों को इसकी क्वांटिटी हाफ ही देनी है। आई होप फ्रेंड्स, आज की ये खांसी की रेमेडी आपको ज़रूर पसंद आई होगी, तो आप ज़रूर इसको ट्राई करें। ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, तो आप ये ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है फ्रेंड्स, मैंने खुद ट्राई किया है। और फ्रेंड्स, इस वीडियो को आप ज़रूर लाइक करें और शेयर ज़रूर करें, क्योंकि सर्दी के मौसम में इस समय काफ़ी लोगों को इसकी ज़रूरत पड़ती है। तो फ्रेंड्स, आप फेसबुक, व्हाट्सएप, कहीं भी आप चाहे इसको शेयर कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है।
और फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और साथ में ही नोटिफिकेशन बेल भी दबाएं, ताकि अगर हम कोई भी वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली न्यू और इफेक्टिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए फ्रेंड्स, बाय बाय।